तो आज के पॉडकास्ट में ऐसे ही कलरफुल पर्सन को इनवाइट करूंगा। कलरफुल इसलिए बोला क्योंकि इनमें एक रंग नहीं है, काफी रंग है। ये एक कंटेंट राइटर है, ये एक ट्रैवल ब्लॉगर है, एक फूड ब्लॉगर है, ये मीम्स भी बनाती है और ये पोएम्स भी लिखती है। सो आई वेलकम माई वेरी गुड फ्रेंड राजश्री पांडा, आई कॉल हर श्री। हाई श्री, हाउ आर यू? हाई स्वप्निल, हाउ आर यू? आई एम गुड। I'm good too. Okay. And tell us something about you. आपके बारे में कुछ बताइए. Where you live and what you do. Okay. So first of all, thank you so much for inviting me to your podcast. Yes. And yeah, I must say that you are one of the guy who pronounced my name correctly. Okay. And like, I'm really excited to have this conversation. Like, okay. These kind of experiences are really good, and okay. You know, they lighten you up so much. Yeah, exactly. So, talking about myself now. So, abhi I'm in my final year of master's program. Okay. Uske alawa, I'm very much spirited about writing. Like, okay. I have created and published more than 2,000 articles in the past 1 year as a part of my freelancing and passion. Okay. And uske alawa, like, I'm really looking forward for a life jisme bahut zyada adventure ho. And जिसमें making friends and building up my connection is one of my favorite thing. So that's me. That's about me. That is also like same for us, the connection and the networking thing and making friends, obviously. Yeah. So Shri, you told about you doing masters. So you're doing masters in which field? Okay, so I'm into biotechnology. Like, I'm doing my MSc from biotechnology from KIIT University. Okay, that is great. And where you didn't mention that, where are you from, like, currently? For that I live in Bhubaneswar, Odisha. Okay. And uske baad, like, I have traveled so much places. Around 4 to 5 places India mein. Okay. I'm a travel freak. Okay, that is amazing, and that is a plus point when your dad is in army. Okay, you get to travel a lot. Yeah, totally. Okay. Yeah. That is amazing. So Shri, I want to start the podcast with the first question, that is like, that is the USP of you, is about content marketing. Okay. Tell us, how did you land up there? Because you're doing masters in biotechnology, and so how did this transition happen? Like, how do you get into that? And how one should get into that? So tell me the process, everything. Ki kya ho sakta hai? Kaise tumne start kiya? Kaise you got to know about this field, and how one can get into that field? To us bare mein. So first of all, like, I wanted to tell you about content marketing. Actually, hota kya hai? तो इसमें क्या होता है ना कि जो रीडर्स एंड लीड्स होते हैं ना, दे ऑलवेज वांट गुड एंड वैल्यूएबल कंटेंट. तो वो जो कंटेंट है, इट नीड्स टू रीच द ऑडियंस इन सच अ वे कि उनको लगे कि दैट्स नेचुरल एंड ऑर्गेनिक. ठीक है. Okay. तो इस प्लेस पे कंटेंट मार्केटिंग बहुत बड़ा रोल प्ले करता है. अगर हम शॉर्ट लाइन में बोले तो इसमें ना क्या होता है कि आप रीडर्स एंड लीड्स को एंटरटेन और अट्रैक्ट करते हो वाया ब्लॉग्स, आर्टिकल्स, स्टोरीज, प्रेस रिपोर्ट्स, व्हाइट पेपर, एसईओ राइटिंग. और इंडिया में ये अभी आया है, लाइक अराउंड 5 to 6 इयर्स हो गए इसको. तो मेनली जब से ये पेंडेमिक स्टार्ट हुआ है ना, तब से वर्चुअल चीजें काफी ज्यादा प्रेवलेंट हुई है. तो पीपल आर एक्सप्लोरिंग दिस फील्ड, एंड लाइक कंटेंट मार्केटिंग के थ्रू से one can easily increase their brand awareness, boost their revenue, and could have a good name in the market. जैसे अभी आप Zomato को ही देख लो, they really have a good marketing strategy. Exactly. तो इस पे क्या है ना, जब मैंने इसको start किया था तो like I was not expecting कि मैं इतने आगे तक जाऊंगी. Like मैंने तो उसको ऐसे ही start किया था. फिर मैंने धीरे धीरे internet पे explore किया, काफी ज्यादा YouTube videos देखे. फिर आई लैंडेड अप विथ एन इंटर्नशिप विथ अ न्यूज वेबसाइट. तो वहां से मुझे लाइक आइडिया लगा कि इससे पैसे भी कमा सकते हैं. तो मैंने इसको और एक्सप्लोर किया, खुद का जो है फेसबुक ग्रुप ज्वाइन किए. ठीक है. बट आप फेसबुक में जाओगे ना, वहां पे अगर आप सर्च करोगे कि कंटेंट मार्केटिंग या कंटेंट राइटिंग ऐसा कुछ सर्च करोगे और ग्रुप्स में जाओगे, then you can find some of the groups, you can easily join them. वहाँ पे क्या होता है ना, gigs आते हैं, projects आते हैं, तो वहाँ पे you can easily contact the clients. LinkedIn पे भी same है, LinkedIn पे भी काफी groups है.
तो सेम फॉर प्रोसेस वहां पे होगा. बट लिंक्डइन में क्या होता है ना कि आपको थोड़ा सा जो है अपना प्रोफाइल शो करना पड़ता है. लाइक आपको खुद को ऐसा बनाना पड़ेगा सो दैट कंपनी और क्लाइंट दे शुड अप्रोच यू. ओके दिस इज द थिंग. तो ये बात हो गई एक. और आप जब उनको अप्रोच करोगे ना, उसको ऐवी मत अप्रोच करो वरना वो बोरिंग टाइप का हो जाएगा. आप आपको अगर कंटेंट मार्केटिंग करना है देन यू हैव टू बी क्रिएटिव. या उनको इस एग्जैक्टली. तरह से पिच करो इन अ क्रिएटिव वे, अपनी सर्विसेज दो इन अ क्रिएटिव वे, उनको मेल करो. वन मोर थिंग, आप लाइक देर इज अ वेबसाइट मीडियम करके, तो ओके जहां पे यू कैन राइट फ्रीली. लाइक आप कुछ भी, लाइक अगर आपका थॉट्स कुछ भी है या फिर लाइक यू लव टू राइट, देन आप इजिली वहां पे राइट कर सकते हो फ्री में. तो आप जब उनको पिच करोगे ना कोई भी क्लाइंट को, तो जस्ट शेयर द लिंक उनका जो आपने ओके लिखा ओके है कि, तो उसको आप शेयर कर सकते हो एज अ, आप शो कर सकते हो कि दैट्स माय सैंपल, एंड सो दैट ओके वो ओके इजीली एनालाइज कर सके कि हाउ यू राइट, लाइक हाउ क्रिएटिव पर्सन यू आर. तो इस वे में ओके आप जो है अपनी सर्विसेज सर्विसेज दे सकते हो उनको. सी स्टार्टिंग में प्रॉब्लम होगा सबको, बट इवेंचुअली व्हेन आप जब इसको स्टार्ट करोगे ना, तो आप धीरे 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 एक एक स्टेप फॉलो करोगे तो वो हो ही जाएगा लास्ट में. एंड लास्ट में देखना लाइक जो क्लाइंट्स खुद अप्रोच करेंगे, लाइक दैट्स हैपनिंग विथ मी राइट नाउ. लाइक आई एम ओके रियली ग्लैड कि आई डिड दैट. ओके ओके लाइक इट्स अबाउट लाइक यू जस्ट गॉट इनटू दैट. आपने एक्सप्लोर किया, आपने थोड़ा जाना और कैसे करना है. लाइक इट टुक सम टाइम है ना टू एनालाइज कि एग्जैक्टली कैसे सब कुछ होगा. और या उसके उसके ट्रूथली. बाद यू है ना यू गॉट द जॉब. ओके ओके दिस इज द थिंग. या बेसिकली इट्स नॉट अ जॉब. लाइक वी कैन से कि ये फ्रीलांसिंग है. ओके ओके लाइक ओके यू आर नॉट इन्वॉल्व विथ एनी कंपनी. आप कोई भी कंपनी के साथ डील कर सकते हो, इजिली उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन कर सकते हो. तो यू आर एन इंडिविजुअल कंपनी हु विल बी प्लेइंग द रोल एज अ मैनेजर, एज अ बीडी, एज अ कंटेंट राइटर. तो सारा जो रोल है आपको खुद ही कंट्रोल करना पड़ेगा. एंड देन लाइक थोड़ा सा हेक्टिक हो जाएगा, बट धीरे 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 आपको हैबिट हो जाएगी एंड यू विल लव दिस. ओके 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 दिस इज अमेजिंग. दिस इज समथिंग अमेजिंग. तो ये चीज है लोग. सो यू टेलिंग अबाउट लाइक इससे अच्छे पैसे भी बन जाते हैं है ना व्हेन यू गॉट टू नो. तो वुड यू लाइक टू टेल मोर अबाउट दैट. लाइक जैसे यू टोल्ड मी कि ये जॉब नहीं है, दिस इज काइंड ऑफ फ्रीलांस एंड कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड थिंग. सो तो उसमें किस तरीके से मतलब क्या क्या किस तरह से पैसे बनते हैं. ओके सो फर्स्ट ऑफ ऑल, इफ अगर आजकल सबको ही चाहिए 6 फिगर सैलरी, तो इफ एनीबडी वांट्स कि उसको 6 फिगर सैलरी हो, देन ये हाँ फील्ड अच्छा है. तो ओके ऐसा. इसमें ओके ओके इसमें क्या ओके है ना कि जैसे कुछ कुछ ब्लॉग्स एंड आर्टिकल्स होते हैं, जिससे जैसे पीआर देख लो, ठीक है, प्रेस रिपोर्ट्स वगैरह देख लो, टाइम्स ऑफ इंडिया या हिंदू में जो आते हैं, उसके रेट्स अलग होते हैं. लाइक पर वर्ड पैसा होता है इसका, ठीक है. तो पर वर्ड के हिसाब से 2 रुपीज, 3 रुपीज, 4 रुपीज, डिपेंडिंग अपॉन द रिक्वायरमेंट, ओके ओके ठीक है. और अगर बल्क प्रोजेक्ट्स आ गया देन उसके प्राइस जो है थोड़ा रिड्यूस हो जाता है पर वर्ड, जैसे 50 पैसा, 60 पैसा, 70 पैसा, ऐसा. और उस लाइक मान लो अगर मैंने डीलिंग की अन अकेडमी के साथ, ठीक है, तो उन्होंने ओके मुझे बल्क प्रोजेक्ट दिया. उस बल्क प्रोजेक्ट को जो है उनके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन होगा कि यू विल बी डूइंग आवर 1000 आर्टिकल्स, और उस बेसिस पे हम दोनों म्यूचुअली एग्री करेंगे. एंड देन पेमेंट प्रोसेस भी वैसा होगा जिसकी, लाइक फॉर द पेमेंट प्रोसेस आई ऑलवेज टेक 30% अपफ्रंट, सो दैट बाद में कोई ट्रस्ट इश्यू या फिर पेमेंट इश्यू ना हो, ठीक है. सो दैट्स दैट्स हाउ इट वर्क्स. एंड देन कॉन्ट्रैक्ट गोज ऑन. जब तक कॉन्ट्रैक्ट दोनों एग्री करेंगे इट विल गोज ऑन. सो या दैट्स हाउ इट ओके वर्क्स. सो हाउ लॉन्ग यू हैड कॉन्ट्रैक्ट. लाइक कितना लंबा आपने कभी कॉन्ट्रैक्ट किया हो. ओके सो मैंने ये 1 ईयर हो गया इसको स्टार्ट किया है. तो कुछ ओके क्लाइंट्स हैं मेरे जिनके साथ 1 ईयर और मोर देन 1 ईयर का कॉन्ट्रैक्ट है. लाइक वी आर स्टिल इन टच, ओके तो ओके ऐसा है. और कुछ क्लाइंट्स जो है न्यू है अभी, उनके साथ ओके 1 मंथ, 2 मंथ, 3 मंथ ऐसा कॉन्ट्रैक्ट ओके है, डिपेंडिंग अपॉन देयर रिक्वायरमेंट एंड माई पोटेंशियल. ओके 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 सो यू यू टोल्ड अस द प्रोसेस ना कि किसी को थोड़ा सा भी इंटरेस्टेड व्हाट आर द थिंग्स ही कैन डू. ही कैन गो टू फेसबुक एंड सर्च अबाउट कंटेंट मार्केटिंग. ही कैन गो टू लिंक्डइन इफ ही हैज अ गुड प्रोफाइल और शी हैज अ गुड प्रोफाइल. शी कैन गो टू लिंक्डइन एंड देन सर्च कंटेंट मार्केटिंग एंड ऑल्सो ऑन यूट्यूब. ओके शी शी कैन नो द प्रोसेस एंड एज यू टोल्ड इट्स अ वेरी गुड
लाइक प्लेटफॉर्म टू अर्न अ सिक्स फिगर सैलरी, ओके स्टार्टिंग में ऑब्वियसली यू हैव टू स्ट्रगल लिटिल बिट, उसके बाद ही विल इफ यू विल बिल्ड अप दैट मच देन सिक्स फिगर सैलरी इज दैट यू कैन गेट है ना फ्रॉम हियर. सो दिस इज द थिंग. ओके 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 ओके. सो श्री मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, लाइक दिस इज अ क्वेश्चन आई वॉन्टेड टू आस्क यू, इज यू आर फ्रॉम अ आर्मी फैमिली, ओके, एंड आई थिंक आर्मी फैमिली में बेसिकली होता क्या है कि पेरेंट्स भी चाहते हैं कि यू शुड ज्वाइन आर्मी है ना, एंड यू शुड कॉन्ट्रीब्यूट टूवर्ड्स है ना सोसाइटी एंड समथिंग लाइक दैट फ्रॉम आर्मी. तो वो आपने यहाँ से एक ट्रांजिशन था उसमें अब यू गॉट टू बायोटेक्नोलॉजी एंड देन यूर राइटिंग, तो ये इसके बारे में कुछ ऐसा कि घर पे कुछ ऐसा माहौल था ये. एंड द सेकंड थिंग आई वांट टू आस्क यू इज द डिफरेंसेस दैट वी कैन सी इन अ आर्मी फैमिली एंड अ नॉर्मल सिविलियन फैमिली. एक आर्मी फैमिली में और एक सिविलियन फैमिली में क्या क्या डिफरेंस होते हैं इन टर्म्स ऑफ लाइफ स्टाइल और इन टर्म्स ऑफ रूटीन और इन टर्म्स ऑफ हाउ स्ट्रिक्ट दे आर, एक्चुअली दे आर स्ट्रिक्ट और नॉट. तो दिस आई वॉन्टेड टू नो एंड आई फील मेनी ऑफ द लिसनर्स विल ऑल्सो लव टू हियर दिस. ओके या फर्स्ट ऑफ ऑल लाइक माय फादर वाज टोटली इंटरेस्टेड कि मैं आर्मी में जाऊं, तो जिसके लिए लाइक व्हेन आई वाज इन माय फाइनल ईयर ऑफ माय बैचलर्स ना, तो मैंने जो है यूपीएससी सीडीएस के लिए कोचिंग ज्वाइन कर ली. तो यू मस्ट बी नोइंग नौशेरा डिफेंस एकेडमी. या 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 तो आई यूज्ड टू गो देयर फॉर 6 मंथ्स. आई वाज लाइक टोटली इनटू लक्ष्मीकांत, देन हिस्ट्री, ज्योग्राफी, करंट अफेयर्स. बट वन थिंग वॉज देयर लाइक आर्मी में एक चीज है कि द सीट्स आर अभी लिमिटेड फॉर गर्ल्स, सो यू नीड टू बी वेरी मच कमिटेड टू क्रैक द 5 days इंटरव्यू प्रोसेस दैट वी कॉल इट एज SSB. और बाद में SSB होने के बाद फिर रेकमेंड हो गए. रेकमेंड होने के बाद मेरिट लिस्ट में आना इज लाइक अ ग्रेट थिंग, क्योंकि रेकमेंड ना 80 to 100 गर्ल्स हो जाती है, लेकिन द टॉप 15 to 20 गर्ल्स विल join the OTA officers training academy Chennai. तो कहीं ना कहीं ये limitation जो है strike हो रहा था मुझे उस time, and I really thought to like go with my masters and continue with that, and like I'm still continuing with giving my UPSC exams too, so that बाद में मुझे ऐसा guilt ना रहे कि मैंने try किया ही नहीं. And furthermore like I really wanted to have big things in my life that could influence others and that could help others so that like they could learn from me. So that's what I actually want. Okay, okay. So, and agar army se nahi ho paya wo, to like you chose another path. Ki you feel like from this you can motivate and you can inspire and you can contribute towards society or nation. Yeah, yeah. Okay, okay. Anything you wanna add? Well, yeah, about this army life that you have asked. Okay, so, okay. Army life mein na, like, difference to hoti hai civil life ki comparison se. So, isme kya hota na ki sare hi state se from India log hote hain wahan pe. And they are really helpful. Theek hai, kaafi achha connection hota hai unke saath. And particularly, agar main compare karu civil friends aur army brats ke saath, then humko kaafi discipline mein rehna padta hai because everyone is watching you. So, wo ek environment create ho jata hai aisa. Aur agar aap army camp ke andar rehte ho na, to aapko bahut zyada motivation milti hai to wake up early. Kyunki kaafi training, like, subah subah dekhoge, log daud rahe hain, music achha chal raha hai. To wo ek, like, एक होता है आपके अंदर जो आपको वेकअप या सुबह सुबह उठने को फिर जाओ जॉगिंग करना ऐसा हो जाता है आपके अंदर. एंड लाइक यू आर यू विल बी मोर इनटू फिटनेस. एंड फिर हम लोग के क्लासेस भी लगाए जाते हैं, जैसे स्विमिंग क्लासेस हो गए, पर्सनालिटी डेवलपमेंट क्लासेस हो गए. सो दैट्स लाइक दैट्स हाउ इट गोज ऑन. ओके ओके ओके. Like I wanted to know about like how is the home environment, like तुम्हारे घर में जो difference है और जो मेरे घर में डिफरेंस होगा. इफ यू कैन लाइक आई नो कि मेरे घर में उतना शायद इशू नहीं है टाइम से नहीं उठने का. लाइक आई फील कि नॉर्मली भी होता है सिविलियन की लाइफ में भी कि पेरेंट्स वांटेड यू टू वेक अप ऑन टाइम एंड डू दिस एंड डू व्हाट, बट आई फील आर्मी में कुछ ज्यादा ही होता है ये चीज है ना. एंड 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 यू टॉक्ड अबाउट मोटिवेशन एंड वेरी इंस्पायरिंग, बट यू नो वी आर still we are in 20s and we can say we are kind of youngsters. So hum log ko lagta hai na yaar ki kya hai, like ek time mein to motivation chal jata lagta hai ki kya life chal rahi hai. So have you ever felt that like ki yaar ye tab bhi acha nahi hai.
जैसे मैंने बोला कि जब आप एक एनवायरनमेंट में रहते हो ना, उसके हिसाब से आपको एडजस्ट करना पड़ता है. तो वही जो है, मेरे केस में भी वही हुआ था. लाइक एक एनवायरनमेंट मिला जब मैं कैंट में थी, तो हर कोई वैसा, सबको फॉलो करना पड़ता है वैसा. क्योंकि सुबह सुबह जो है, लाइक जब पापा उठते हैं तो उनको रनिंग में जाना पड़ता है, उसके साथ साथ हमको भी उठा देते हैं, एंड वी हैव टू ऑल्सो गो फॉर रनिंग. ओके ओके तो ये वही वेदर होता वेदर यू लाइक इट और नॉट। है. या ओके ओके तो वो फिर एक रूटीन बन जाता है कि चलो ठीक है अब ऐसे ही कर ले। ओके या दिस इज द फिर थिंग। आप खुद ही लव करते हो उसको. लाइक यू हैव टू बी इनटू अ फिटनेस एंड यू हैव टू बी अ डिसिप्लिन्ड चाइल्ड. तो ऐसा फॉलो हो जाता है धीरे धीरे. ओके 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 ये चीज है। चलो या चलो श्री, आप द नेक्स्ट थिंग इज वेरी जनरल जो मुझे पूछना था कि डू यू ऑल्सो फील दैट कि इन लाइफ वी कैन और वी शुड पिक अप थिंग्स दैट वी आर गेटिंग। मतलब कोई चीज नई है, कोई चीज इंटरेस्टिंग है, हमें कुछ समझ में आ रहा है, लाइक वी कैन डू समथिंग इन दैट, तो शुड वी डू दैट? बिकॉज लाइक यू सेड, यू डिड ग्रेजुएशन इन साइंस बट यू स्टार्टेड राइटिंग एंड देन यू ऑल्सो डिड फ्रीलांसिंग इन कंटेंट मार्केटिंग। सो अभी यू डूइंग मास्टर्स, ठीक है, इफ समथिंग स्ट्राइक्स यू, एनीथिंग डिफरेंट स्ट्राइक्स यू, सो वुड यू ऑल्सो पिक दैट? बिकॉज अभी तक, अभी जैसे आपने बताया कि पहले आपने यूपीएससी का था, देन यू यू लाइक प्रिपेयरिंग फॉर यूपीएससी, देन यू फाइंड कंटेंट मार्केटिंग, ओके, एंड साइड बाय साइड यू आर डूइंग योर बायोटेक्नोलॉजी एंड अभी मास्टर्स भी चालू हो गया, एंड देन आई थिंक यू विल बी सून ज्वाइनिंग अ कंपनी, है ना, यू विल बी यू आर प्लेस्ड आई थिंक। तो उसके बाद यू ऑल्सो कीपिंग अप विद कंटेंट मार्केटिंग, और उसके बाद भी कोई नई चीज पता चलती है तो विल यू ऑल्सो जम्प ऑन? क्योंकि वो चीज क्या होगा कि एक तो चीज टाइम मैनेजमेंट होती है कि टाइम मैनेज करना है, सब चीजों को टाइम देना है, एंड सेकेंड कि आप कहीं ना कहीं प्रायोरिटी उसी चीज को रखते हो जिससे आपको लगता है कि दिस गोना मेक मनी, है ठीक है, ये ज्यादा बनाने वाला है, ये कम बनाने वाला है, तो वी डिसाइड ऑन द फाइनेंशियल बेसिस कि किससे ज्यादा पैसा आ रहा है। तो स्टार्टिंग समथिंग न्यू, इफ समथिंग क्लिक, बिकॉज दिस इज माई, ये मेरी भी, मुझे लगता है कि इसके बारे में मुझे भी जानना था, बिकॉज दिस इज ऑल्सो प्रॉब्लम विथ मी। आई थिंक इफ समथिंग स्ट्राइक्स मी एंड आई डोंट नो कि हाउ आई एम गोना गेट मनी आउट ऑफ दिस, मतलब कैसे पैसे बनेंगे, बट आई एक्चुअली वॉन्टेड टू स्टार्ट, सो शुड वी गो और नॉट? लाइक वॉट्स योर परस्पेक्टिव इन दैट? बिकॉज दैट कैन बी रिस्की। या टोटली. या या बट रिस्क है तो रिस्क है. हाँ ओके तो लाइक आई डू बिलीव कि मुझे, लाइक इन माय केस आई डू बिलीव कि मुझे राइटिंग में जॉब तो करना ही नहीं है. लाइक वो जो पार्ट है उसको ओके मुझे फ्रीलांसिंग में ही रखना है. एंड ओके आई वुड ओके लव टू स्टार्ट समथिंग ऑन माय ओन, लाइक समथिंग अ कंटेंट मार्केटिंग कंपनी जैसा. तो ओके ओके लाइक फॉर दिस द प्रोसेस इज गोइंग ऑन. बस एक बार जो है मेरी स्टेबिलिटी आ जाए ना, तो आई विल ट्राई माई बेस्ट टू एग्जीक्यूट द बेस्ट. तो उसके साथ साथ अगर कुछ दूसरा भी आता है तो आई विल डू दैट फॉर श्योर. बिकॉज ऐसा है ना कि आप जब कोई प्रोफेशन में एंटर करते हो, जैसे आई टोल्ड यू कि लाइक आई गॉट माई प्लेसमेंट इन नेस्ले, तो उस ओके चीज को ओके मुझे प्रोफेशन रखना है जो स्टेबल रहेगा, जिससे ओके ओके मनी सोर्स भी रहेगी एंड जिससे आई कैन बी सिक्योर. लेकिन उसके या साथ साथ आई वॉन्टेड टू डू अदर्स थिंग ऑल्सो, जिससे मुझे लाइक जिसमें मेरा इंटरेस्ट है, जिससे मुझे हैप्पीनेस मिले, जिससे जो दैट विल बी माई पार्ट ऑफ पैशन. सो ऑब्वियसली आई विल डू दैट. या एग्जैक्टली। लाइक फॉर एग्जाम्पल, इफ आई आई ऑल्सो डू पॉडकास्टिंग, और मुझे लगता है अभी तक लाइक इट डजंट हैव अ रेवेन्यू सिस्टम की तरह से इसमें पैसे बनाए जा सकते, बट स्टिल आई एम डूइंग इट। तो मुझे लगता है अगर मुझे कोई बोले कि नाउ यू हैव अ रेवेन्यू मॉडल ऑल्सो एंड सिर्फ तुम्हें यही करना है, इससे तुम्हारे पैसे बनेंगे, बट स्टिल ना यू वॉन्ट, यू नो वॉट, कि मुझे लगता है कि मैं स्टिल इसको ना सिर्फ यही चीज नहीं रखूंगा कि मुझे सिर्फ ये करना है। आई ऑल्सो वॉन्टेड टू अ पार्ट ऑफ अ कंपनी, आई ऑल्सो वॉन्ट टू कम्प्लीट माई एम बी ए, एंड आई ऑल्सो वॉन्ट टू वर्क इन ऑर्गेनाइजेशन, तो मेरे को वो भी करने का है, हालांकि मुझे इंटरेस्ट पॉडकास्टिंग में। तो आई फील द थिंग इज लाइक हम बहुत सुनते हैं कि जो दो चीज तुम्हें पसंद है उस पर तुम काम करो एंड उसी से तुम्हारे पैसे बन रहे हैं, तो दैट इज द बेस्ट पार्ट। बट मुझे लगता है कि फिर वो एक चीज भी, वॉट आई फील इज कि आई एम समवन की जो एक ही चीज अगर मैं, मुझे इंटरेस्ट भी है, अगर वही चीज कंटिन्यू में करते रहूंगा तो आई विल बी बोर्ड वहां से भी। तो मुझे लगता है कि इट्स बेटर कि ठीक है, एक ये भी स्टेबिलिटी के लिए कुछ किया और सेकेंड अपना इंटरेस्ट के लिए भी कुछ किया, एंड ट्राई फाइंडिंग सोर्सेस थोड़ा थोड़ा, बट इन अ स्टेबल वे, है ना। यू शुड नॉट लीव एवरीथिंग टू जस्ट
स्टार्ट न्यू, बिकॉज मेरे को लगता है कुछ प्रैक्टिकल होना जरूरी है ना. जब तक यू हैव अ कंप्लीट वेरी गुड सेटअप एंड वेरी गुड विजन, तब तक तो नहीं कर छोड़ना चाहिए कुछ, एज यू सेड आल्सो. Okay, okay. कभी इसीलिए we have seen कि there are some people जो अपने 30s में business start करते हैं, तो एक बार उनको stability आ गया, तो then they started. So like yeah, that's how we can follow that. Exactly. Okay. Okay, Shri, the next thing is also very general, because I got to know that you maintain some sort of standards with your life. For example, I was talking to you some day before, and you told me that you deliberately don't pick your phone after you wake up for at least 2-3-4 hours. Okay. Mm-hmm. And you keep your phone on flight mode and this all things. So tum jaan mujhe kaisa karti ho. So it's a deliberate effort you put, hai na, to, and sirf ye phone ka example hua, aur baaki cheezon mein bhi I think you have set some standards. So do you ever feel restricted ki yaar aisa to har log nahi karte, and I'm thinking a lot about this ki mujhe kuch deliberately chhodna hai, hai na, mujhe ye cheez nahi karni, mujhe wo cheez nahi karni, because you know phir you feel like I'm like acting like a robot, hai na, कि मुझे पता है मुझे ये चीज नहीं करना तो मुझे नहीं करना है ना. बट इफ अगर आप, मैं यहीं से बोल रहा हूँ, आप 5-6 साल पहले चले जाओगे अपने यंग इयर्स में, तो आप सोचोगे कि आपके पास ऐसा कोई रूल्स रेगुलेशन नहीं था, और आई थिंक यू आर मच मोर मेंटली गुड, है ना, अभी की ज्यादा, मतलब अभी यू आर वेरी, अभी यू आर डूइंग अलॉट, है ना, बहुत अच्छा कर रहे हो, लेकिन स्टिल यहाँ से 5-6 साल पहले यू आर डूइंग एवरीथिंग. आप टीवी भी ज्यादा देख रहे थे, आप फोन भी चला रहे थे, बट स्टिल यू आर मेंटली गुड. तो मुझे लगता है ये deliberate effort जो आप भी लगाते हो, because I also feel like that, मैं भी कुछ ऐसे deliberate effort लगाता हूँ कुछ standards maintain करने के लिए, phone से तो कुछ ज़्यादा ही, ये कितना ज़्यादा इस्तेमाल किया, कितना इस्तेमाल नहीं करना है. तो I want to ask you that, do you feel कि ये कभी कभी अजीब है, ये नहीं करना चाहिए, और कितना सक्सेस है आपका इसमें, बिकॉज कि मुझे क्योंकि मुझे यही फील होता है कि यार ये चीज शायद नहीं करनी चाहिए, कि ये जो स्टैंडर्ड्स हैं वो नहीं बनाने चाहिए कोई चीज को लेके, क्योंकि कुछ रोबोटिक लाइफ चल रही होती है. सो यू हैव सम लाइक सम व्यूज ऑन दैट, है ना, इस चीज के ऊपर. वेल यस लाइक आई वाज नॉट अ पर्सन हु सेट स्टैंडर्ड, बट आफ्टर माय ग्रेजुएशन लाइक आई हैव स्टार्टेड टू सेट माय स्टैंडर्ड्स एंड बाउंड्रीज, बिकॉज़ आई फील कि इट्स रियली नेसेसरी टू डेवलप इट. Like or else anyone or your own lazy soul can easily invade in. एक आपका होता है ना comfort zone. तो वो बार बार आपको disturb करता है आके, अगर आप नहीं set करोगे अपना standard. तो वही है, मेरे साथ भी कभी कभी difficult हो जाता था. Like I was spending my energy इसमें, बहुत negative feeling भी आती थी. लेकिन बट कहीं ना कहीं आपको जो अपनी लाइफ है खुद कंट्रोल करना आना चाहिए. लाइक हम बोलते हैं ना कि स्टे पॉजिटिव, डू पॉजिटिव थिंग्स, बट इवेंचुअली वो हो नहीं पाता है. तो मेरे केस में उसको काउंटरैक्ट करने के लिए आई इंटरैक्ट विद गुड पीपल हु आर डूइंग गुड इन देयर लाइफ. तो उनके साथ कनेक्टेड रहो, जिससे यू कैन लर्न देयर लाइफ. एंड Moreover, in my life, like I have built my many connection, but वो जो real and genuine connection होता है ना, बहुत जो बहुत difficult से मिलता है. Fortunately, I have them. Like they tell about my flaws, support me, guide me. जैसे मेरे parents हो गए, friends हो गए, and Nausheera में when I was doing my CDS coaching, वहाँ भी like I have learned most of the life lesson from sir, जो आज भी बहुत मुझे help करता है to set my boundaries and to plan my routines and eventually you should cherish what you have and uske saath saath happiness bhi matter karti hai, like go out with friends, have a social life. So okay, that's okay, how okay. So do you also have a cheat day, jis din you wake up and use your phone? Yeah, Saturday or Sunday. Okay, so like I eat a lot this is Sunday. Okay this is also fixed na, you will be cheating on Saturday and Sunday only, hai na, aise bhi mein fix hi kar liya. Guilty नहीं होता, because you are allowed to do mistakes and feel negative.
क्योंकि दैट वुड हेल्प यू टू गेट टू द ग्रोथ जोन. आप ऐसे वहां पे एकदम से जंप नहीं कर सकते, बट वही है कि आप छोटे छोटे एक्सपेरिमेंट्स तो कर ही सकते हो ना, एंड यू कैन सी कि हाउ इट इज गोइंग. सो या टेक लिटिल स्टेप्स एंड साथ में कमिट मिस्टेक्स टू, बिकॉज यू वोंट लर्न इफ यू डू नॉट डू दैट. एंड यस, यू शुड नॉट रियली थिंक व्हाट पीपल आर डूइंग, लाइक हाउ दे आर डूइंग, व्हाट दे आर डूइंग. Just be weird in your process of developing yourself, and eventually you will start feeling good about yourself because aapko pata hai ki aap sahi direction mein travel kar rahe ho, and eventually you will reach your destination. This is amazing, amazingly explained by you. So moving on to the next thing that I also wanted to ask you is, you have written a book, Fortune of Rhymes. Yes. How did that happen? Tell me something about that. ओके, सो जब मैं कॉलेज में थी ना, जब मैंने अपना मास्टर स्टार्ट किया, तो मैंने आई मेट वन ऑफ माय फ्रेंड, शी हैज हर ओन पब्लिकेशन हाउस, एक स्टार्टअप है वो, तो आई बिकेम द पार्ट ऑफ इट. एंड देन वहाँ पे सभी ने मुझे सजेस्ट किया कि आई शुड पब्लिश माय पोएम्स. तो मैंने लॉकडाउन में काफी ज्यादा पोएम्स लिखे हुए थे, तो मैंने क्या किया, उसको एकदम कंपाइल करके फिर मैंने उसको जो अच्छे वाले पोएम्स थे, जो मोटिवेटेड थे, लाइक व्हिच कैन गिव मोटिवेशन टू द पीपल, मैंने उसको कंपाइल किया और फिर फॉर्च्यून राइम्स में उसको पब्लिश कर दिया. उसको नेम रख दिया फॉर्च्यून राइम्स. तो लाइक उसके बाद भी लाइक आई एम रियली थिंकिंग टू राइट समथिंग जो एकदम से हॉरर एंड थ्रिलर टाइप का हो, बट वही है कि बहुत ज्यादा कमिटमेंट और टाइम देना पड़ता है टू राइट अ बुक. And you eventually, in the end of the day, you have to figure out to take out time to write a book and to invest in these kind of things. Okay, okay. Whoever is listening, I'm gonna link the book. Okay, where you can purchase. Like, it's an amazing book. मुझे लगता है कि like it has 40 plus poems. Yeah. Okay. So, you actually should check it out. And Shri is a very good writer. And I think you're gonna. One more thing I want to add. Yeah. Like, if somebody is interested to like, आपको अगर content marketing में भी interest है, तो you can also ping me. How it goes and how to do that. So I'm gonna put all the links, her LinkedIn, her Insta, and everything. Whoever is interested to know about content marketing or something related to her book and something related to work. She is a extra productive person. She do a lot of things, food blogging and everything. So you can ping to her. So Shri, will end the podcast, but the one thing that I wanted to ask you is, you also did your graduation from Jabalpur. Yes. So do you have any memories of Jabalpur? You spent 3 years, I guess. So do you have any memories of Jabalpur, and tell me how, because you've traveled so much, because your dad is in the army. So how Jabalpur is very much different from other places. So, Jabalpur is my favorite from all the places I have been. So वहाँ पे मैं 3 साल रही, अपना graduation complete किया, काफी चीजें explore किए. तो आप जब स्कूल के बाद कॉलेज जाते हो ना, तो आपको धीरे धीरे मैच्योरिटी आने लगती है. एंड वो एक बेस्ट पार्ट थी कि आई गॉट माई सपोर्ट सिस्टम देयर, माई बेस्ट फ्रेंड देयर. तो हम लोग ने काफ़ी घूमा, हम काफ़ी घूमा करते थे, इधर उधर जाया करते थे, खाया करते थे. एंड फिर साथ में जो है गौरीघाट जाया करते थे, जहाँ पे काफ़ी अच्छी वाइब्स आती थी वहाँ पे. एंड लाइक जबलपुर का सबसे बेस्ट पार्ट कि वहाँ के समोसे बड़े अच्छे थे, जो कि पता है मुझे कहीं पे भी नहीं मिले उस टाइप के समोसे. एंड आई रियली मिस दैट. ओके. देन दो समोसा ऑन मी इफ यू ट्रैवल टू जबलपुर. या टोटली. ओके श्री. सो दिस वाज यू डिड योर ग्रेजुएशन लाइक व्हिच इंस्टीट्यूट, लाइक फ्रॉम व्हिच प्लेस यू डिड? Saint Aloysius College. Okay. That's nice. Okay, Shri. It was lovely having you. It was amazing. And I'll also call you some other day with some other topic. And मुझे काफी अच्छा लगा कि if you join me again. It was a lovely talking. Yeah, we talked about too. Content marketing, your army life. And then a little general things like about productivity and standards. Okay, also about your books. So it was lovely chatting. Thank you so much for coming.
Thank you so much again to you. This was like a really good conversation and I really enjoyed this a lot. And like, I'm really hoping ki main next time phir se podcast mein aur and kuch new experience ke saath hum. Bilkul, bilkul, bilkul. I'm gonna call you. So yes, thank you listeners for listening. It's a goodbye from my side. See you next Sunday.